हिकअप। हिकअप का हिंदी में अर्थ होता है हिचकी। इस शब्द का प्रोनाउंसिएशन होता है हिकअप, हिकअप। क्या आप भी हिचकी से परेशान हैं? कुछ लोग हिकअप से कुछ ज़्यादा ही परेशान रहते हैं क्योंकि उन्हें बार-बार हिचकी आती है। अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो आप मसाला खाना बंद कर दें। तीखी मिर्ची तो बिल्कुल ही ना खाएं। और अगर किसी को हिचकी की बीमारी है, किसी को बार-बार हिकअप्स आती है, तो आप जब भी उसे हिकअप आए, किसी अनजान वस्तु की तरफ या किसी दुर्घटना या घटना की तरफ इशारा कर दें, ताकि उसका ध्यान उधर जाए और उस ध्यान की वजह से वो हिकअप करना बंद कर दे, उसे हिचकी से मुक्ति मिल जाए।